देश के ज्यादातर हिस्सों में परिवहन का प्रमुख साधन रेलवे है। कई जगहों पर आज भी डीजल इंजन वाली ट्रेनें चलती हैं, लेकिन ज्यादातर हिस्सों में इलेक्ट्रिसिटी से रेलवे इन ट्रेनों का संचालन करने लगा है। ऐसे में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्वोरा पर एक यूजर ने सवाल पूछा है कि अगर हम ट्रेन के ऊपर चढ़कर तार को छू लें तो क्या कट लगेगा। इस सवाल के जवाब में कई यूजर्स ने अपने जवाब दिए हैं। अगर आप बारिश में उन तारों से 5 फीट की दूरी पर छाता लेकर गुजरेंगे तो छाते में लगे स्क्रू को छूने से झुनझुनी हो सकती है। ऐसे में सोचिए कि अगर उसे छू लेंगे तो क्या होगा। उन्होंने आगे लिखा है कि अगर आपने उसे छुआ तो आपके शरीर में इतनी गर्मी पैदा होगी कि मानव शरीर में तुरंत आग लग जाएगी